जरा जी हमें यकीन जानिए हम किसी दरबार पे जाते गए वहाँ पर हम पीर साहब को मिलते गए जो भी कहते गए हमें ना बाद में कहना पड़ता है कि मुर्शिद पीर साहब हज़रत साहब दुआ फरमा दीजिए काम बंद हो गया अब मेरे पीछे जितना बंदे नमाज़ पढ़ते हैं जितना मेरे से अक़ीदत रखते हैं जितना मुझसे मोहब्बत करते हैं उनको कहना पड़ता है लामा साहब दुआ कर दें काम फंस गया और काफ़ी लोगों ने कहा भी जितना मुझसे मोहब्बत रखते हैं मुझे जिनका पता है जिनके साथ जो मोहब्बत रखता होगा यकीन वो कहता भी होगा कि हज़रत साहब दुआ फरमा दें ये काम फंस गया ये काम फंस गया कहना पड़ता है लेकिन माँ बाप को कहना नहीं पड़ता जब भी घर से बाहर निकलते हैं माँ क्या कहती है जा अल्लाह दिया मानो जा पुत्र सत्ती खैर उन्होंने दुनिया का कोई गम तेरे करीब ना आए माँ बाप बिना कहे दुआएं कर रहे होते हैं लेकिन हम माँ बाप को छोड़कर दरबारों पर जाके बैठ जाते हैं हम माँ बाप को छोड़कर और फलाही कामों में लग जाते हैं माँ बाप की खिदमत नहीं करते और फिर जब माँ बाप चले जाएं फिर हम रोते हैं फिर हम फिर हम नात खानों के पास जाते हैं कि भाई माँ की शान सुना दो भाई बाप की शान सुना दो यार जब वो जिंदा थे तब तो तूने उनको पूछा ही नहीं उस वक़्त शान याद नहीं थी अब तू लोगों को दिखाने के लिए तो ढोंग रचा रहा है कि जी मैं माँ के साथ मोहब्बत करता हूँ मेरी अब्बा के साथ मोहब्बत थी अब इस मोहब्बत का क्या फायदा जब वो जिंदा थे तब तो तूने उनसे पूछा ही कुछ नहीं एक डॉक्टर डॉक्टर बता रहा है अलामा साहब को और वो वो बयान कर रहे थे कि एक बूढ़ी औरत ना मेरे पास आई डॉक्टर साहब बता रहे कि बूढ़ी औरत मेरे पास आई और मुझे आकर कहने लगी कि डॉक्टर साहब मेरी हालत बड़ी ख़राब है तो वो डॉक्टर साहब कहने लगे मैंने उनको दवाई लिख कर दी और साथ मैंने बोला कि अम्मा ये दवाई जो है ना इसको दूध के साथ खाऊ तो वो जो बूढ़ी औरत थी वो रोने लग गई और वो डॉक्टर भी समझ गया बूढ़ी औरत रोते हुए कहने लगी ठीक है बच्चा मैं दूध के साथ ही खाऊंगी लेकिन दिल में उसके ये बात थी दिल उसका फूट फूट कर रो रो कर कह रहा था कि डॉक्टर साहब आप दूध की बात करते हैं मेरा नौजवान बच्चा मुझसे पानी तक नहीं पूछता वो नौजवान बच्चा जिसको नौ महीने मैंने अपने पेट में रखा दो साल अपनी छाती का खालिश दूध पिलाया आज मैं पच्चीस साल का हुआ बैठा हूं पच्चीस साल का तीस साल का सबसे ज़्यादा मोहब्बत मुझसे मेरे वालदन ने की बाकी सब ने बाद में की जब मैं कुछ पढ़ लिख के आया लेकिन माँ बाप तो हमसे तब मोहब्बत करते थे जब हमारे पास कुछ था ही नहीं हमारी बीवी भी हमसे मोहब्बत करती है हमारे पैसे की वजह से वो हमें मिली भी तब है जब हम कमाने के लायक थे नहीं ऐसे सुनने को मिलता नहीं ऐसे कहते कि पुत्र पहले कमाने के लायक हो जाए फिर शादी करेंगे ऐसे नहीं होती बच्चे भी हमसे अगर मोहब्बत करते हैं सिर्फ़ इस वजह से करते हैं कि हम उनके लिए कमा के ले आते हैं आज हजरत जी एक हफ्ता आप घर में पैसा ना दें हफ्ते के बाद देखिएगा होता क्या है लेकिन माँ बाप जब हम बोल भी नहीं सकते थे जब हमें अच्छे बुरे का पता भी नहीं था वो तब भी हमसे मोहब्बत करते थे लेकिन हम उनके साथ मोहब्बत नहीं कर सके हम उनका ख्याल नहीं कर सके बेकदरा कुछ कदर न जाती कितनी खूब तसली हो ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਪੁਜਾਰੀ ਜ਼ਰਦੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਗਲ ਟੱਲੀ ਹੋ ਬੁੱਕ ਬੁੱਕ ਰੋਸ਼ਨ ਅੱਖੀਆਂ ਤੱਕਿਓ ਵੇਖ ਹਵੇਲੀ ਕੱਲੀ ਹੋ ਤੇ ਕੋਚ ਨਸੀਰ ਜਦੋਂ ਮਾਪਿਆਂ ਕੀਤੀ ਪੈ ਜਾਣੀ ਥਰਥੱਲੀ ਹੋ ਹਜ਼ਰ ਜੀ ਜਿਨਕੇ ਵਾਲਿਦਨ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਪਤਾ उनको चलता ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਕੀ ਹੋਇਆ ਐਸੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਘਨੇ ਦਰਖਤ ਦੀ ਛਾਓਂ ਕੇ ਨੀਚੇ ਮੈਂ ਖੜਾ ਥਾ भयक वक्त किसी ने ना झटका लगाया और मुझे सहरा में खड़ा कर दिया धूप में खड़ा कर दिया हजरत जी माँ बाप जब तक ज़िंदा है ना हमें किसी चीज़ की परेशानी नहीं होती जब वो चले जाते हैं फिर पता लगता है कि माँ बाप हमारे लिए क्या थे